इलेक्ट्रॉनिक्स में। तो आज का वीडियो इस पर है कि क्या आपका साउंड जो है वॉल्यूम फुल करने पर ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है या आवाज़ फटने लगती है। तो उसका आज सॉल्यूशन करने वाला हूँ दोस्तों। ये देना हो गया दोस्तों, अब इसे कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्ट हो गया दोस्तों। अब चलिए साउंड में फुल करते हैं दोस्तों। अब साउंड में फुल हो गया दोस्तों। अब इसको साउंड यहाँ मोबाइल से कम कर लेते हैं, उसके बाद में प्ले करते हैं। एक प्रॉब्लम तो फिक्स हो गई दोस्तों, ये ऑटोमेटिक बंद नहीं हो रहा है। जिस तरह बैटरी पे चलाने पर बंद हो जा रहा था 100 पे वॉल्यूम ले जाने के बाद, ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ, लेकिन अभी भी आवाज़ फट रही है। ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ।